नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। मैं स्पारिक आप सभी का स्वागत करता हूं यूट्यूब चैनल टेक्निकल सॉल्यूशंस फॉर ब्लाइंड में। तो आज हमारे साथ अनिल सैनी भाई जुड़े हुए हैं। वो आपको बताएंगे कि कैसे आप यूट्यूब से किसी भी सॉन्ग या वीडियो को जस्ट सिंगल क्लिक में डाउनलोड कर सकते हो। कुछ समय पहले हमने वीके म्यूजिक बोर्ड टेलीग्राम बोर्ड के ऊपर एक शॉर्ट वीडियो अपलोड की थी, जिसपे कुछ खास रिस्पांस हमें देखने को मिला नहीं। तो और एक्सेसिबल यूट्यूब डाउनलोडर पे भी हमने काफ़ी पहले वीडियो अपलोड की थी, तो उस पर भी हमें रिस्पांस देखने को मिला नहीं था। आप लोगों से निवेदन है कि बढ़िया रिस्पांस दें, और नॉइस आ रही हो तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। तो मैं ये चाहता हूँ कि रिस्पांस हमें बढ़िया मिले। हमारे 200 सब्सक्राइबर होने में 8 सब्सक्राइबर शेष हैं, तो 200 जल्दी करें और हमें कमेंट करके बताएं कि 200 के उपलक्ष्य में हम क्या कर सकते हैं आप सभी लोगों के लिए। तो चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब, बेल आइकन कॉल पर सिलेक्ट ज़रूर करना, जिससे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। व्हाट्सएप ग्रुप्स, टेलीग्राम चैनल का लिंक अबाउट में है, वहाँ से जाकर आप ज्वाइन कर सकते हो। हमारे दोनों टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब करें, म्यूज़िक वाला और हमारा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल, और हमारे ऑफिशियल व्हाट्सएप ग्रुप्स में भी जुड़ सकते हो आप। और हमारा चैनल आपको ज़रूर से सब्सक्राइब करना चाहिए और बेल आइकन कॉल पर सेट ज़रूर करना चाहिए। तो अगली आवाज़ हो गई अनिल सैनी जी की। चलिए चलते हैं अनिल सैनी जी के पास। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। Hi there, and welcome to Technical Solutions for the Blind. We're here to help you master accessible technology. Welcome to Technical Solutions for the Blind. We're here to help you navigate the digital world with confidence and ease. 3 नमस्कार, टेक्निकल सॉल्यूशंस फॉर ब्लाइंड चैनल पर मैं अनिल सैनी। तो आज की वीडियो में बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो बताने वाला हूँ। तो आज हम आपको बताएंगे कि आप YouTube से कुछ भी डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। कोई पढ़ाई की चीज है, कोई सॉन्ग्स है, कोई भी वीडियो है, वो आप कैसे किस तरह डाउनलोड कर सकते हैं। आप सभी को बता दूं कि YouTube से कुछ भी चीज डाउनलोड करना YouTube की पॉलिसी के खिलाफ है, लेकिन अगर हमें कुछ इम्पोर्टेंट डाउनलोड करके रखना है तो हम किस तरह डाउनलोड करके रख सकते हैं। तो सबसे पहले हम आपको एक नई साइट के बारे में बताएंगे, और जो YouTube एक्सेसिबल YouTube है, YouTube AI YouTube, ये जो है ये सब कुछ चल नहीं रहा है। तो मैं एक साइट है जिसका नाम है clipto.ai। तो आज हम उसके बारे में चर्चा करेंगे और उससे डाउनलोड करना सीखेंगे। आप उससे ऑडियो में भी कन्वर्ट करके वीडियो में आप उसको उससे डाउनलोड कर सकते हैं। तो हम सबसे पहले हम किसी भी वीडियो का URL कॉपी कर लेते हैं, क्योंकि आप वेबसाइट में अगर वेबसाइट से डाउनलोड करते हो तो उधर वो URL मांगता है, उधर URL पेस्ट करना पड़ता है। तो सबसे पहले हम किसी भी वीडियो का URL कॉपी कर लेते हैं। Start window. Y. YouTube app. Press right to view on Y. YouTube window. Loading complete. YouTube window. Clickable skip. Search landmark. Search button. Search combo box expanded as autocomplete. N. N. C. H. I. I. N. I. C. Nickel. O. L. T. I. O. Solutions. Space. F. O. 4. Space. D. O. O. L. N. D. Lin. 5. YouTube document blank. Clickable guide button. Main landmark. Clickable typing sounds added for NVDA. A powerful वीडियो है इसको heading. Main landmark. Clickable complimentary landmark. 0 minutes 0 seconds but 7 minutes 40 seconds. Seek slider play. K. Loop not check 1 of 8. Menu. Copy video URL 3 of 8. पे वीडियो URL यहाँ पे आपको जाना है और यहाँ पे एंटर कर देना है। Section 5. Typing sounds added for NVDA. A powerful edit that brings realistic audio feedback to your typing. Use. Search window. Search. उस साइट में चलते हैं जिसके बारे में हम आपको बता रहे हैं। Anitram. Ferry. HTTPS/ selected. List. Not seen. HTTPS/w. साइट पे जाके एक बार टैप किया हमने और इस पर हम एंटर कर देते हैं। YouTube audio downloader fast. Loading complete. YouTube audio downloader fast. Free music converter. Personal. Microsoft Edge. Clickable main landmark list with 5 items. Home link. साइट खुलने के बाद आपको टैप करना है, एक बार फिर टैप Feature करना step on down. Visit the same है, page. फिर टैप Pricing करना link. है। Join affiliate link. Box link. English menu button. Paste your video link here. Edit. Paste your video link here. Plan. पेस्ट योर वीडियोस URL। यहाँ पे हमको उस जो हमने URL कॉपी किया था उसको हम पेस्ट कर देते हैं।
Paste it. हमने इसको पेस्ट किया, अब हम टैप कर देते हैं Download now button. डाउनलोड नाउ पे हम एंटर कर देते हैं एक बार। Main landmark. Tab. Clickable download now. Tab radius tab control. Video tab selected 1 of 2. देखिए आप टैप करोगे तो यहाँ पे ऑलरेडी चेक जो रहता है वो वीडियो पे रहता है, तो हम यहाँ से वीडियो भी डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन हमको ऑडियो में चाहिए तो हम इंसर्ट स्पेस से एक बार उसको ब्राउज मोड में लेके जाते हैं। Tab audio. टैब ऑडियो, यहाँ पे हमको स्पेस करना पड़ेगा, स्पेस हम करते हैं। Selected. Audio tab selected 2 of 2. तो अब हम टैप करते हैं एक बार, Audio property page high quality menu button collects opens list. इससे हम क्वालिटी भी चेक कर सकते हैं, क्वालिटी चेंज कर सकते हैं। हम हाई क्वालिटी में ही करते हैं, एक बार आपको चेक कर देते Dialog. High हैं। quality list. Lossless not selected 2 of 2. ये देखिए Hi-Fi 1 of 2. Lossless not selected 2 of 2. Hi-Fi 1 of 2. पे ही Menu button करते collects हैं। opens list high quality. High quality menu button collects opens list. अब वापस टैप करते Download हैं, button. डाउनलोड पे एंटर करते हैं। Button dismiss. Button close. Download list. Download history is kept for 7 days. Items will be automatically removed afterwards. Video ready. Graphic YouTube downloader. Type in sound standard for NVDA. About. तो अब हम यहाँ पे टैप Close करते button. हैं, क्लोज। Download button visited link. डाउनलोड बटन विजिटेड लिंक, क्योंकि मैंने इससे पहले डाउनलोड किया हुआ कुछ, तो ये दिखा रहा है डाउनलोड बटन विजिटेड लिंक, मतलब आप इस लिंक को एक बार जा चुके हो। तो हम इस पर एंटर करते हैं। Loading page. Loading complete. Downloading. Type in sound standard for NVDA. A powerful additive print downloads completed. Press CTRL plus J to go to downloads. कितना फास्ट डाउनलोड होता है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो समझ आई होगी, और चैनल को सब्सक्राइब करें। 200 सब्सक्राइबर्स में 8 सब्सक्राइबर बाकी है। अब हम आपको ये प्ले करके दिखा देते हैं एक बार ये वीडियो जो हमने डाउनलोड की है। चलते हैं हमारे डाउनलोड फोल्डर में। Run dialog type. O. Selection remove. N. L. A. D. S. Text. Downloads. File Explorer. Items view list. Today grouping expanded. Type in sound standard for NVDA. A powerful. Type in sound standard. ये देखिए ये वीडियो है। Button pause the playback. नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सभी। एस्पार एक आप सभी का स्वागत करता है आप सभी के YouTube चैनल टेक्निकल सॉल्यूशंस फॉर ब्लाइंड में। Space. ये देखिए ये हमने वीडियो डाउनलोड की थी और यही हमने प्ले कर दी। तो प्ले करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा, जो इस साइड से हम कुछ भी डाउनलोड करते हैं तो। और आशा है वीडियो समझ आई होगी। और अब आप हम सबको बताइए कि 200 सब्सक्राइबर होने के बाद आपकी खुशी के लिए हम क्या कर सकते हैं चैनल पर, आप कमेंट करके जरूर बताइए। और 200 सब्स में सिर्फ 8 सब्सक्राइबर्स बाकी। मिलते हैं एक और अगली वीडियो में, तब तक के Downloads. लिए File Explorer. बाय Items. बाय। YouTube audio downloader fast. Free music converter. Personal mic. Init HTTPS//www.cliptone. Screen sharing meeting controls window.